किसी भी बात का इतना स्ट्रेस मत लो, क्योंकि जिंदगी में हर चीज है ना हमारी मर्जी से होती है ना हमारे समय से। कभी कभी हम बहुत कोशिश करते हैं सब कुछ जल्दी पाने की, कुछ रिश्तों को बचाने की, कुछ सपनों को पकड़ के रखने की, लेकिन फिर भी चीजें वैसी नहीं होती जैसी हम चाहते हैं। तब समझ आता है कि ना किस्मत से ज्यादा कुछ मिलता है और ना वक्त से पहले। जो तुम्हारा है वो तुम्हें ढूंढते हुए भी तुम्हारे पास आ जाएगा, और जो तुम्हारा नहीं है उसे कितना भी रोक लो, एक दिन वो दूर चला ही जाएगा। इसलिए हर बात पे परेशान होना छोड़ दो, थोड़ा सब्र रखो।